सभी भाइयों को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दिल्ली ऑटो सर्विस में आपका स्वागत है। एक बोलेरो थी हमारे पास BS6, इसका यूरिया टैंक ख़राब हो गया था, तो ये हमने चेंज कर दिया है। इसमें काफ़ी टाइम हमें लग गया है। और इसमें जो पहले ये अपना एक्सटूल है, इससे रीजनरेशन हो रही है। इसमें जो मीटर में पहले यहाँ पे लिखा आ रहा था, वो हमने फ़ोटो खींचा था क्योंकि वीडियो तो हम बना नहीं पाए इस टाइम। ये आ रहा था इसमें अपना DPF नो स्टार्ट, क्योंकि हम इसे रास्ते से स्टार्ट करके लाए थे, तो इसमें 50 किलोमीटर हमने कर लिया था। ठीक है जी, ये अब चला गया है गाड़ी रीजनरेशन पे अपनी। और गाड़ी की साउंड सुनाता हूँ। और मैं वीडियो अपनी पहले ही पड़ी है, टेस्ट वगैरह हमने पहले भी किए हैं। ठीक है, ये इसका ओल्ड टैंक है और ये हम दूसरा सेकेंड हैंड टैंक इसमें चेंज किया हमने। ठीक है, काम हमारा हो गया है, स्टार्ट का चला गया है। इसका हमारे टैंक का लेवल सेंसर ख़राब हो गया था। और लेवल के बारे में चलो मैं अभी आपको थोड़ी देर में, इसमें जब ये रीजनरेशन कंप्लीट होती है ना, उसके बाद दिखाता हूँ। वीडियो को रोकता हूँ और फिर एक बार मैं दिखाता हूँ कि ठीक है। अगर कभी भी एक्सटूल से आप काम कर रहे हो और आपको कोई प्रॉब्लम बनती है, मतलब टैंक चेंज करने में या कोई और दिक्कत आती है, तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं अपना नंबर नीचे डाल दूँगा। ठीक है जी, बाकी यूट्यूब पे मेरा नंबर डाला हुआ पहले से ही है। ठीक है, वीडियो को रोकता हूँ, मैं दिखाता हूँ वहाँ पे कि लेवल सेंसर उसमें कहाँ पे काम नहीं कर रहा था और अब टैंक में इसमें जो हमने डाला है इसमें काम कर रहा है। ठीक है जी, ये अपनी रीजनरेशन कंप्लीट हो गई है, यहाँ पे भी लिखा गया है। ठीक है, यहाँ से ओके करेंगे, बैक जाएंगे। इसकी जो कोड है वो दिखा दूँ, क्योंकि पूरी वीडियो हम बना नहीं पाए थे। ठीक है, ये कोड हमारे हेल्थ में हो गए हैं। और जो मेन फंडा था इसका वो मैं बता दूँ आपको, और लाइव डाटा। DPF टेबल, मतलब DPF टैंक एंड जो हमारा ये था ना, DPF इन टैंक लेवल, यहाँ पे 0 आ रहा था जो हमारा पुराना टैंक था। अब यहाँ पे 10.3 आ रहा है। ठीक है जी, तो पूरी वीडियो नहीं बना पाए, लेकिन अपनी एक पहली वीडियो पड़ी हुई है सर। किसी भाई को भी कोई भी दिक्कत हो तो मैं अपना नंबर डाल दूँगा, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बहुत ही हमारा आसानी से काम हो गया, लेकिन इसमें टाइम हमें आज काफ़ी लगा। और एक बार हम जो हमारे गाड़ी वाले हैं उनसे पूछते हैं कि कितने टाइम से वो परेशान है। ठीक है जी, क्योंकि ये गाड़ी अपनी शोरूम पे भी लेके गए थे। हाँ तो सर, आपका काम हो गया? जी सर, नमस्कार। मेरा काम हो गया। ये मिस्त्री साहब बहुत बढ़िया हैं, इन्होंने बहुत बढ़िया काम करा है। मेरी गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई है, मुझे थोड़ा सा संतुष्टि। इसमें दिक्कत ये थी, एक गाड़ी अपनी एक्सीडेंट हो गई थी, तो इसमें टोटल बॉडी भी इसकी उन्होंने ख़राब बता दी थी। लेकिन मैंने इसका क्या किया कि इसको रिपेयर कर दिया। कि हमारा मैंने इसको सॉकेट नया लगाया है। ठीक है, ये टूट गई थी यहाँ से और ये पूरी वर्किंग में, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें अंदर ज़्यादा कुछ नहीं होता है। कभी नेक्स्ट में मैं इसकी पूरी वीडियो खोल के बना के दिखाऊंगा आपको। इसकी क्या था कि अंदर से पट्टी जो ना, ये लगने से टूट गई थी और साइड से हो गई थी। वहाँ पे मैंने वो मजबूत करके अपना पंचिंग कर दिया उनको, वो ठीक हो गया। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है जी, दिल्ली ऑटो सर्विस में आपका स्वागत है। सभी भाइयों को नमस्कार।